हमारा वीडियो पे एक बोट नेक ब्लाउज का कटिंग एंड स्टिचिंग आज करेगा। इसके लिए मैं पहले से ब्लाउज का कपड़ा, लाइनिंग का कपड़ा दो भी लेगी है। लाइनिंग को मिडल का तो मैं फर्स्ट फोल्डिंग करके रख देगा और एक बार तुम्हारे को नेक मेजरमेंट एंड बॉडी मेजरमेंट दो भी दिखा देगा। चेस्ट मेजरमेंट 42 इंच टोटल राउंड फ्रंट बैक दो भी मिला को, ब्लाउज लेंथ 14 इंच, नेक ओपन टॉप साइड 4 इंच, शोल्डर 4 इंच, आर्मल डाउन 6 इंच, आर्मल विड्थ 3.5 इंच। मैं नेक डीपा को 10 इंच रख देगा। बाद में बोट नेक मार्क को 2/3 रखो। फर्स्ट वो वाला ऊपर बोट नेक का मार्क तो कर दिएगा। वो होने के बाद में नीचे से नेक विड्थ को टोटल 4 इंच रहेगा। तो स्क्वायर टाइप एक मार्क कर दिएगा। बाद में ऊपर से बोट नेक मार्क कर दिया ना, उसके लिए स्ट्राइट मार्क करके बाद में इधर यू शेप में कट वर्क का एक पैटर्न का तो कट करके मैं इधर को तो मार्क का तो कर दिएगा। बराबर से इधर तुम्हारा को मेरा को 3 चाहिए, ऐसे ले वो वाला बराबर से मेजरमेंट पकड़ को 3 कर तो कर दिएगा। बाद में नीचे से गैप है ना, वो गैप के वो शेप का तो बराबर से इधर एडजस्ट का तो कर दिएगा। ओके, ये वाला मार्क तो कंप्लीट का तो हो गया ना। बाद में पेपर कैनवस उठा को वो पेपर कैनवस मिडल फोल्डिंग कर को बाद में वो लाइनिंग का नीचे रखो। फर्स्ट में नीचे मार्क कर दिए ना नेक का, वो वाला कटिंग का तो कर देगा। बाद में ऊपर को बोट नेक को मार्क का तो करे ना, वो वाला बोट नेक को मार्क का तो कटिंग का तो कर दिएगा। वो हो गए ना। बाद में ये वाला शेप है ना, वो वाला शेप कटिंग का तो कर देगा। ये कट करने के टाइम पे दोनों भी रहेगा, पेपर कैनवस भी रहेगा, बाद में लाइनिंग भी रहेगा। सेम ऐसे देख लेगा कटिंग का तो कर दो। ये वाला कट हो गया ना। बाद में वो वाला लाइनिंग देखो साइड पे रखो। बाद में पेपर कैनवस ओनली तुम्हारा कितना चाहिए बराबर से मेजरमेंट कटिंग का तो कर लो। ये कट होने के बाद में साइड पे रख लो। बाद में बॉडी उठा को वो बॉडी का ऊपर लाइनिंग डाल को पूरा राउंड एक बराबर से पकड़ को स्टिचिंग का तो कर दो। ये स्टिचिंग करने के टाइम पे लाइनिंग एंड बॉडी दो भी एक ही लेवल पे रहना पड़ेगा। ऐसे देख लेकर ये वाला पूरा राउंड का तो सिलाई का तो कर दो। ये वाला का तो पूरा राउंड का तो स्टिचिंग का तो हो गया ना। बाद में ये वाला पूरा एक बार चेक कर को अभी तो लाइनिंग का तो रेडी रहेगा। बॉडी एक्स्ट्रा रहेगा ना, वो वाला पूरा बॉडी मेजरमेंट का तो मैं कटिंग का तो कर देगा। अभी तो ये वाला पूरा कट हो गया ना। ये कट होने के बाद में और एक बार पूरा चेक कर को साइड पे का तो रख लो। बाद में और एक एक्स्ट्रा लाइनिंग लेको वो पेपर कैनवस से पहले भी कट कर दिए ना, वो वाला बराबर से नेक कैसा है ऐसा बराबर से पकड़ को मैं वो लाइनिंग का अंदर साइड मैं सिलाई का तो कर देगा। ये वाला पेपर कैनवस तुम्हें आयरन पे प्रेस करे तभी ये वाला प्रेस कर लो, आयरन पे प्रेस हो जाएगा। बाद में ये आउटसाइड है ना, ये वाला पूरा आउटसाइड को मैं एक हाफ इंच फोल्ड कर देगा लाइनिंग पूरा। ये वाला पूरा हाफ इंच फोल्डिंग का तो हो गया ना। अभी एक्स्ट्रा है ना वो वाला कपड़ा पूरा कट करके साइड पे डाल दो। वो वाला हो गया ना। बाद में नेक का साइड भी एक्स्ट्रा लाइनिंग है ना, वो वाला भी कटिंग का तो कर दो। बाद में अंदर साइड भी ये वाला एक्स्ट्रा कपड़ा है ना, वो वाला एक्स्ट्रा कपड़ा भी पूरा कटिंग का तो कर दो। वो शेप करने के टाइम पे तुम्हें पेपर कैनवस कैसे सेम ऐसे टाइप की कटिंग का तो कर दो। ये वाला का तो पूरा कंप्लीट का तो हो गया ना। बाद में बॉडी लेको वो बॉडी का ऊपर अभी तो ये पेपर कैनवस का तो रेडी करे ना, वो डाल को अभी तो मैं इधर वो बॉडी एंड ये पेपर कैनवस अटैचिंग का तो कर रहा हूँ। एक अटैचिंग करने के टाइम पे इधर तुम्हें बराबर से 1/4 इंच मार्जिन का तो रहेगा। ये 1/4 इंच मार्जिन तुम्हें डायरेक्ट ऐसा भी देख लेगा अटैचिंग तक कर लो। ये शेप में तुम्हें बराबर से ये 1/4 इंच मार्जिन का तो पकड़ना पड़ेगा। इधर थोड़ा काम स्लो होता
स्लो होता भी परवाह नहीं, तुम्हें अच्छे से देख लेगा ये वाला सिलाई का तो कर दो। अभी तो ये वाला नेक पूरा स्टिचिंग का तो हो गया ना। बाद में ये शेप में एक एक काल इंची नैच कर को बाद में ये बड़ा शेप में एक सेंटर पे नैच का तो कर लो ये पूरा ब्लाउज। ये नैच कंप्लीट होने के बाद में ये वाला पेपर कैनवास है ना, वो वाला इनसाइड जाना पड़ेगा। ऐसे ले ये वाला मैं अभी तो टर्निंग का तो कर देगा। ये टर्निंग कर को बाद में ये शेप राउंड शेप है ना, वो वाला पूरा अच्छे से शेप कर को पूरा कंप्लीट का तो कर देगा। ये वाला पूरा टर्निंग का तो हो गया ना। टर्निंग होने के बाद में ये एज पे एक सिलाई का तो कर दो। ये एज सिलाई करने के टाइम पे ये वाला बराबर से शेप पूरा अच्छे से आना पड़ेगा। ऐसे देख लेकर ये वाला पूरा राउंड का तो सिलाई का तो कर दो। अभी तो ये वाला एज स्टिच का तो कंप्लीट का तो हो गया ना। बाद में और एक बार पूरा चेक कर को ये ऊपर साइड बोट नेक शेप है ना, वो वाला बराबर से दोनों भी पकड़ को रफ का तो कर दो। ये रफ होने के बाद में ये बॉटम साइड और एक एक्स्ट्रा लाइनिंग लेको अभी तो मैं अटैचिंग का तो कर देगा। ये अटैचिंग करने के टाइम पे तुम्हारे को बराबर से 1/2 इंच मार्जिन रहेगा। ये 1/2 इंच मार्जिन का तो अटैचिंग का तो कर दो। अभी तो अटैचिंग का तो हो गया ना। बाद में वो लाइनिंग उठा को और एक फोल्ड इनसाइड कर को एक स्टिच का तो कर दो और एक इनसाइड को फोल्डिंग कर को मैं एज पे किनारे का तो कर देगा। इसके लिए क्या था भी पाइपिंग नहीं रहेगा, एक ही साथ तो लाइनिंग अटैचिंग कर को इनसाइड का तो मैं फोल्डिंग का तो कर देगा। वो वाला एक्स्ट्रा कपड़ा है ना, वो वाला पूरा कट कर को साइड पे डाल दो। बाद में बैक साइड डॉट मैथ का तो कर रहा हूँ। इसके लिए बैक सेंटर को फोल्डिंग का तो कर को ये वाला 1/2 इंच विड्थ रहेगा, 3 इंच लेंथ का तो रहेगा। सेम अभी तो एक साइड हो गया ना, और एक साइड भी सेम ऐसा भी डॉट का तो पकड़ दो। अभी तो ये वाला डॉट पूरा हो गया ना, और एक बार पूरा चेक कर को ये साइड पे रख लो। अभी मैं एक 3.5 इंच के कपड़ा लेको अभी तो वो वाला मिडल का फोल्डिंग का तो कर को मैं अभी इधर 1/4 इंच मार्जिन का तो पकड़ को पूरा अटैचिंग का तो कर देगा। ये वाला होने के बाद में डोरी टर्नर लेको उसका अंदर ओके उसका अंदर घुसा को ये वाला का तो पलटी का तो कर लो। इसमें ले मैं अभी तो वो फ्लावर का रेडी कर देगा। वो फ्लावर के लिए ये कपड़ा रेडी करेगा। अभी ये वाला पूरा टर्निंग का तो हो गया ना। वो बाद में वो सेंटर का अभी तो अटैचिंग कर दिया ना, वो अटैचिंग आपको सेंटर करना पड़ेगा। ऐसा देख लेकर ये वाला पूरा एक सिलाई का तो कर दो। ये वाला पूरा सिलाई होने के बाद में अभी तो मैं ये वाला फ्रिल्स का तो करेगा। ये फ्रिल्स आपको 1/4 इंच बराबर से रहेगा। ये वाला तुम्हें एक एक फील्ड को तुम्हें बराबर से मेजरमेंट का तो रहना पड़ेगा। उसी टाइम पे तुम्हें ऊपर से वो फ्रिल्स का करे तो देखने के लिए बहुत अच्छा तो रहेगा। अभी तो ये वाला फुल फ्रिल्स का तो कंप्लीट का तो हो गया ना। बाद में और एक बार चेक कर को बॉडी उठा को अभी तो ये वाला कच्चा दिखता है ना, वो वाला फोल्डिंग कर को मैं इधर का तो अटैचिंग का तो करेगा। ये अटैचिंग को तुम्हारे को बराबर से देख लेकर स्ट्राइट का तो अटैचिंग का तो कर लो। ये वाला एक बार पूरा रैपिंग का तो कर को अभी तो ये वाला अटैचिंग भी अभी मिडिल स्टिच डाले ना, वो स्टिच का ऊपर ये स्टिच पे आना पड़ेगा। बराबर से देख लेकर ये वाला अटैचिंग का तो कर दो। तुम्हारे को कितना लेंथ चाहिए उतना लेंथ बराबर से देख लेकर ये वाला और एक फोल्डिंग कर को वो वाला कच्चा नहीं दिखना पड़ेगा। ओके वो वाला मार्जिन रहेगा ना, वो वाला नहीं दिखना, पूरा अंदर को फोल्डिंग कर को बाद में इधर भी पूरा एज स्टिच का तो कर दो। ये वाला करने के बाद में ये वाला तुम्हारा को ये वाला कंप्लीट का तो हो जाएगा। बाद में इसके लिए मैं बीड्स का तो डाल रहेगा। इसके लिए मैं फर्स्ट एमिंग नीडल लेको वो साइड फ्लावर बाद में ये साइड का फ्रिल्स का लेको वो वाला मिडल का टाइट कर को उधर मैं एक बीड्स का तो लगा देता हूँ।
ओके, सेंटर पे एक बीट्स और एक भी दिखाया देखा, देखो ये साइड का और एक साइड का। ओके, वो वाला दो भी पकड़ को बराबर से टाइट कर को सेंटर पे कर को वो वाला बाद में बीट्स डाले तो ये वाला पूरा कंप्लीट का तो हो जाएगा। और एक इनसाइड है, एक नाट का तो मार दो। ये वाला तो पूरा ऐसा भी कर लो ये वाला तुम्हें। ये बीट्स पूरा कंप्लीट का तो हो गए ना। बाद में फाइनल लुक को तुम्हारा को कैसा है का तो मेरे को बता दो। ऊपर आको मैं ये शोल्डर जॉइंट है ना, ऊपर आको नेक का नीचे बोट नेक का उधर आकर एक बटन का तो डाल दिएगा। अभी तो ये ब्लाउज का तो फुल कंप्लीट का तो हो गया दोस्तों। एक कटिंग पे और स्टिचिंग पे ये डिजाइन पे तुम्हारा को क्या तब भी डाउट रहे तो मेरे को कमेंट का तो कर लो। तुम्हारा कमेंट मैं कभी भी देखता हूँ उसी टाइम पे तुम्हारा को रिप्लाई का तो कर देगा। मेरा वीडियो अच्छा लगे है तो मेरा वीडियो को एक लाइक कर लो, बाद में मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को दबा दो। ओके दोस्तों, और नेक्स्ट वीडियो पे तुम्हारा को भेंट करेगा। ओके बाय।